बहुत ही टिके अश्लील जिनस अच्छी अश्लील मंतव्य अच्छी किसी स्लैंग्स अच्छी किसी अलग जिनस भी अच्छी किसी डबल मीनिंग अच्छी सो दयाकोरी जो मैंने भी आगु को यही सब जिनस देखा चाहूँगी से आगु को बढ़ंतु इयरफोन लगे जो मैंने चाहूना से मैंने स्किप करेंगे कहीं एक्चुअली यही टॉपिक रे मु बहुत रेयर वीडियो जाने से बड़े वीडियो जाने जिते बड़े बहुत सारा रिक्वेस्ट हुए सो यही वीडियोस पे बहुत सारा रिक्वेस्ट अच्छी दैट्स वाई मुझे वीडियोटा आनी एंड मु तो नॉर्मल ही कहबी बट जो मैंने ऑलरेडी जो मानक वीडियोस मु शेयर करुच्ची से माने बहुत ही खराब रे पोर्ट्रे करछन जिनस सो बस आपन इच्छा जदि आपन चाहिए आगु देखिपारे नहले बस दैट्स इट थंबनेल जो दी जन लेडी अच्छी तांको तो आपण माने बहुत भल से आई मीन तांको भीतर जन को बहुत भल से जानते आउ जन को जानी ही नथिबे आ जदि जानी ताले मो भलिया अफसोस करथिबे कि काहे जानिले ओडिसा रे गोटे घर्षण इना चलीछि। हेलो एवं तुषार मैंने भुवनेश्वर मुंडा साइनिंग इन तो भाई और भौणी मैंने एक्चुअली यही जो लेडी विषय में आलाप आलोचना कराया जाऊँगी से विषय में लास्ट वीडियो रे ऑलरेडी कही सारी था बट जेहेतु लास्ट वीडियोटा टी अलग ही आसला कहीं रिक्वेस्टेड था सो ये वीडियोटा को एवं आनली तो चलो तांकर तो बही खोलिबा हाँ आम निशा मैडम कर भी टी बही खोलिबा तो चलो चालू चालू सस्ता चालू चालू साबुन जो कलर हो ना कहे कि देहरे घसिया परे धड़ा धड़ा पेण ही बाहर थाए झील निजक जेते सुंदर भाबु थाउ ना कहीं यही सब छतर खिया खाली सोदा ही शुणी थाए पुआ माने बाथरूम को प्रथमे बसिक टैप टाको कहीं खोल दियंती जानिच कौन भाई ताकि बाकी साउंड गुडा बाहर को न जाऊ ताको दबेया को चेष्टा करन आ भौणी से सब ठीक जे तमे टोका के बाथरूम भीतर करूथुलो कोन कुछ तो गड़बड़ है जरूर कोई ना कोई गड़बड़। गाड़ी जेते सुंदर हेई थाउ ना कहीं कि तळे थिबा साइलेंसर पाई कळा ही हेई थाए आ खाली सही साइलेंसर पाई पाही तमे आज वायरल मो बॉयफ्रेंड को पचले तमे सकाळ उठी प्रथमे कोन उठाओ ब्रश ना मोबाइल से गले प्रथमे जोटा उठी की थाए ताको सुए तमे ताहले पूरा उठे की रखी था तार तमे बिना दीदी आ भारी दुष्ट टिके तो रेस्ट दबा कथा कि नहीं जदि गोटे झियो तुमको खुशी रे हसी हसी की देई दउची तले जाना तो मन बहुत बड़ आ जदि तुमको दबा टाइम रे मझरे मझरे मुचकंती मारी हसुची तले जाना तमरो बहुत छोट भौणी को कोतरा नॉलेज थाउ न थाउ छोट बड़ रे किंतु भारी नॉलेज आ पूरा स्कूल रो पीजी करी के आइजन ए सब रे आपण माने भाबतो स्कूल रे पीजी अरे ये जो स्कूल रे पढुते सेथे रे पीजी थिबो मैं ए सब जिंस पई पीजी बुझी पारु न लाइफ रे केबे से झियो को छाडी बनु जे समस्त कर छाडी की तोर मुठे की धरिबो सेइथि पई तो भौणी को एई साइज रा पसंद अफ्रीका गले होंता भौणी तुम एठी कोन करछो तम पसंद रो साइज एठी मिलिबनी हां तुम्हारे जैसे लोग इस देश के लिए श्राप है खाली कुकुर नुहे शीत दिने मनीष मानकर भी निद छोट आ खानदान बड़ होई थाए आ कुकुर मान भली तमे भी ताले बाहर खानदान बनार प्लान बनौथु नहीं पानी जोठू बाहर ना कहीं किछि ना किछि बन्नी की बाहर थाए जेमिति कि आकाश रो पड़िले बरसात बनी जाए आखिरु बाहरले जज्बात बनी जाए आ तळु बाहरले खानदान बनी जाए भौणी को खानदान बनार भारी इच्छा आ कियो यदि अच्छ दिके हेल्प कर दियो भौणी को भारी इच्छा सही पारु ना दिया खाली कन्न हां टिके होची लालांस राते सारा से आसिलानी मो संग हल्ले की सोई पल्ला राते सारा से आसिलानी मो संग हल्ले की सोई पल्ला जाको हल्लो थिला से बिंचणा थिला जे आसिलानी से सडा करंट थिला तम गाँ आड़े ताले बिछणाटा एमिति हलांती नहीं लेकिन एक सेकंड तमर तो जिंस नहीं तमे एमिति हला हली केमति सिखिलो ये नारी भी कौन होउछंती कियो हां हां आ भौणी खाली ए सब वीडियो बनांतिनी बाहा हबो को एज रे केमिति आ सबरो टिप्पणी मध्ये दियंती ज्योतिष शास्त्र बोधे पढिचंती जो पुआ माने बाहा पाकु डरुच एई मेसेजटा सेही मानक पई रूम जेते अंधार थिले भी तमे जदि चार्जर को नै कि ठीक जगह रे पुरई दोछ ताले जानो छ तम मानक बाहा बा बयस आसी जाई छी हां एडे छतर क्या केमिति हेलो दीदी किछि कोर्स करछ ना इनबिल्ट एकथा कोन सत्य प्रेम अंध होई थाए आ अंधार रे भी हेई थाए काश तुम पेरेन्ट्स करो बेडरूम लाइट से दिन जाई नथांता अंधार रे अंकल कोठार भूल हेई नथांता तुम भलिया गोटे छतरखिया जन्म हेई नथांता आ हमकु से अंध प्रेमरो एमिति छतरखिया परिणाम जम्मा देखिया को पड़ नथांता गोटे स्त्री ता स्वामी ठो बहुत किछि आशा रखता है किंतु से स्वामी अन्य मानकर स्त्री ठो केवल गोटे जिंस ही आशा रखता है या नजर रे दुनिया रो सबु टोका सबु स्वामी झीर केवल से जिनस इच्छुक किंतु भौणी
वुमेन रेस्पेक्ट वुमेन मानक रेस्पेक्ट दियो झील को रेस्पेक्ट दियो से तर नारा लगुन कहीं पुरुष मान रेस्पेक्ट योग्य नुह तमें किसी भी कहीपर क्या भी समस्त को सामान भावीदेव बहुत दिन तलर कथा मो शाशु मत कहले बहुत दिन हो गलानी एबे तुम 2 ରୁ 3 हो जाओ किंतु मो शाशु मां को कहली मोर एतरे किछि प्रॉब्लम नै बट आपन को पुअर राजी होना थ्रीसम करबा पई आ भौणी तुम बेक उपर जो जिनसटा अछि सेटा किछि काम फाम करे ना खाली शो पीस पई थुआइछि कहलो एई बोली किछि छतरकिया कॉमेडी नारे निज फैमिली निजर सोसाइटी समस्त इज्जत तले पाक टिके भी बछांदिनी तापर क्वेश्चन आसो झील को सम्मान दियो झील को रेस्पेक्ट कर ये झील को सीरियसली भौणी बस गोटे कथा कहबी तुम एसब वीडियोज बन जिते ऊपर उठुच जिते फॉलोअर्स लाइक गेन करुच तुम इज्जत सेते तलू खसुची भावुच मुझे जानली तुम कमेंट्स मुझे पढ़ुची एंड आशा करी तुम कमेंट्स तुम भी पढ़ुव बट बुझुन माने टोटाल छतरकिया अल्ट्रा प्रो मैक्स एबे आसीमा आम निशा महाराणा पाखक आ जी कि रिसेंटली गोटे वीडियो पोस्ट करते क्या गोटे सोधासोधी कर किए गोटे रोस्ट पोस्ट कर शोधी आम से टॉपिक भर को जानी आम बस सोधाटा शुणिया टे मजा उठे से लॉजिक बाहर करिया चलो शुणिया टे हसिया ना कौन चलो तो घरे पसिकी तो तो मां भीतर गोड़ पुरी तो माई भीतर तो भाउजो भीतर तो भौणी भीतर गोड़ पुरै की छुआ जन्म कर दे निशा मरण आसीबो इरे बड़ा गोड़ पुरेले छुआ ही जो तुमर सेटा गोड़ ना आई मीन कंट्रोल थरे निशा महाराणा मुंडो भाइलेंड हबो बीज रोड रे माई गोळा ही जी मु चिन्ह मते तमे लंगला हेले तमे जागु सुद जो थार कौन बिगड़ो आ यात्रा बाटर लोक जो जिन देखुं से बीच रास्तार देखिए एंजॉय करेंगे लोक कौन आउ हम कहला यू आर ब्यूटीफुल तम माइक न हाथ पुरै की पीरियड्स टाणी आनी माने पीरियड्स गोटे झीर केते कष्ट सेटा तमे भी जानी दिबो स्टिल सेटार मजाक उड़ौछ झील हबार भी लायक न तुम अच्छी निशा मरण पीरियड्स भोग टिके पाउना माई पीरियड्स टे गोटे पादुक एंड तमे गोटे भगवान तम पादुक लोक नेबे तमे टिके नुह टोटाल छतरखिया आउ बेसी वार्ड तो मुझे कहीपरि तुम भाया तो एत भी छतरखिया नुह ये सब लोक यात्रा पार्टी रे किसी इनागुरेशन रे किसी म्यूजिक वीडियो रे लोक डाकुचंती एई भली छतरखिया लोक मानकु एंड से भाव बढ़ुची एंड सब मेन जिनस हूँ एम जो मैंने फॉलो कर जो मैंने सब्सक्राइब कर जो मैंने फॉलो कर लाइक कर एंड वीडियो जो मैंने शेयर कर किसी छतरखिया मान वीडियो पुश हो ट्रेंड को जाऊँगी एक्सप्लोरर को जाऊँगी एंड बेसी भाइराल हो मुझे कहबिनी कि एमानकर बेसी भूल अच्छी एमानकर जेतिकी भूल अच्छी ताठू अधिक भूल ऑडियंस मानकर अच्छी जो मैंने सपोर्ट कर माध्यम से जो बाया बसा हो कि यही महिला हूँ कहीं भी हो एमान को भाइराल करार मुख्य कारण होचंदी केवल ऑडियंस जो मैंने वीडियो शेयर करुचंदी मजा उठाउचंदी यदि एमान को रिपोर्ट मारंते नॉट इंटरेस्टेड मारंते ताले ए वीडियो एतिकी भाइराल ही होंतानी जनरली जदि मोर भी इंस्टा वीडियो आपको पसंद आसेनी आप 3 डॉट रे क्लिक करेंगे डायरेक्ट नॉट इंटरेस्टेड मारे वीडियो मो वीडियोस कि मोर रिलेटेड वीडियोस किसी आपन पाखु आसीबनी सेमिति जो मानकर वीडियोस विषय डिस्कशन होची से मानक जो माने सोसाइटी में गोटे खराब इंप्रेशन पकाउछंती से मानक वीडियो को नॉट इंटरेस्टेड मारंतु रिपोर्ट करंतु तापर जाइए सोसाइटी यही सोशल मीडिया क्लीन हेबो बट आपण माने शेयर करुछंती कौन कहवा चलो आज वीडियो गेट रखा बहुत छोट वीडियो होती कहीं बेसी टॉपिक नथिला बस यही दी जन टे भय खोलवार था कहीं कंटिन्यूटी आपको एंटरटेन करवा दरकार कहीं बहुत जन मेसेज करें जो मुझे संडे वीडियो आसेनी आप मेसेज करते भाई आज संडे खराब गला आप वीडियो आसलानी सो जो मैंने जेन्युइनली मत भल पाती से मुझे संडे डेफिनेटली वीडियो आने चेष्टा करी एंड करुच्ची भी जिते भी कष्ट हेले तो चलो हियर जो भुवनेश्वर मुंडा साइनिंग आउट देखा आउ गोटे दमदा वीडियो रे टेक केयर बाय बाय पतला गली देखी मोने टिके साइड हो काइन को आइला टाइम में बे भाईरो घर भौंसर स्टार्ट तोर साइरो रखे सीन गरम जमी तार दायित्व